हाँ जी, आई एम ऑडिबल ऑनलाइन स्टूडेंट्स? ओके गाइस, ओके यार, यस्टरडे मैंने क्वेश्चन दिया था, राइट? ओके, सो लेट्स ट्राई टू डिस्कस दैट क्वेश्चन फर्स्ट, राइट? Okay, so this is the thing that we have started in this Ignited Current Affair class, that at the end of the class, I would be giving you one question, right? Kitno ne kal evaluate karke answer submit kiya? Aapne kiya? Okay, good. So the question, you would submit it and it would get evaluated within 2 days, right? So the next morning, in the first thing that we will do is discuss that question, that how it has to be written. It would just improve your knowledge as well as help you a lot, because this is directly the questions that are from the current affairs, only the mains part, right? Prelims question you are getting along the classes as well, right? Kanika, okay, I will send that email to you guys, don't worry. At the end of the class, you will be getting the email, don't worry. Okay. Okay, so question was related to, it was a, like we could say, a GS paper 4 question, right? The question was arc of moral universe bent towards justice. Now, as everyone knows that this quote was being used by our Chief Justice of India, that he quoted, that he used the phrase of Martin Luther King. But actually, it was not the actual quote of Martin Luther King. It was taken from that person by the name of Theodore Parker. Now the question says that you have to discuss this quote, right? So the basic thing in this question is you have to, first of all, let's say in the introduction, you can elaborate what does Theodore Parker's implication of the statement means. That he, in his head, he was thinking that this whole world is a just world. This whole world is a just world. Might be, it would take certain time. That arc would be a long arc. It would take certain time. But at the end, eventually, you would be able to reach the part of justice. You can start the question by like this. In the next part, let's say in the main body, as of you know that this is a GS paper 4 question. The important thing you need to understand is you have to give examples. बिना एग्जाम्पल्स के आपका क्वेश्चन पूरा नहीं होगा. दिस इज द अटमोस्ट रिक्वायरमेंट ऑफ जीएस पेपर 4. सो हियर यू कुड गिव एग्जाम्पल्स वेयर जस्टिस इज डिलेड बट इट इज इवेंचुअली रीच्ड. देयर आर लॉट ऑफ सिनेरियोस इन आवर इंडियन हिस्ट्री, एंशियंट हिस्ट्री, लॉट ऑफ केसेस दैट वी नो दैट सिंप्लीफाइज और एम्प्लीफाइज दिस थिंग. यस, देयर आर सर्टेन एरियाज वेयर जस्टिस इज डिलेड बट इज इवेंचुअली रीच्ड. सो समहाउ यू आर क्या कर रहे हो, इसके साथ आप अपनी थॉट को मैच कर रहे हो, इस थॉट को मैच कर रहे हो, बिकॉज यहां पे भी उसका सेम मतलब है, दैट आर्क ऑफ मॉरल यूनिवर्स बेंड टुवर्ड्स जस्टिस. बट यू हैव टू लुक एट द टू साइड्स, द अदर साइड ऑफ द पॉइंट, वेयर देयर कुड बी सर्टेन केसेस वेयर जस्टिस इज डिलेड दैट कैन लीड टू जस्टिस डिनायल. दिस इज ऑल्सो वन एस्पेक्ट. वही से कि जस्टिस अगर डिले होगा तो मिल जाएगा, बट ये भी तो एक प्रोपोजिशन है. अगर जस्टिस डिलेड हो रहा है तो उसे जस्टिस डिनायल भी हो सकता है. सो यू कुड गिव एग्जांपल्स, लेट्स से यू कुड कोट ट्राइबल्स ओवर हियर, द ट्राइबल्स आर नॉट बीन एबल टू गिव द राइट्स व्हिच आर लॉन्ग पेंडिंग एंड इट इज बीइंग डिलेड एंड समहाउ देयर राइट्स आर बीइंग डिनाइड एंड वी आर नॉट एबल टू गेट द फुल जस्टिस फॉर द ट्राइबल्स. यू कैन कोट अनदर कुछ भी एग्जाम्पल कोट कर सकते हो कि जस्टिस डिलेड इज जस्टिस डिनायल. हाँ, मेंशन कर सकते हो. एंड फाइनली you have to then mention about the importance of the quote in the Indian context. What does it mean in Indian context? Because everything we cater to comes to justice. We are saying that we want to achieve the final goal of justice. But yesterday I told you the definition of justice is different for different people. The definition of justice is different for different people. So you have to then mention about that quote in context of India, where there are various religious groups, various diversity, we have ethnic groups. So the definition of justice could be different for different purpose. Like I yesterday gave you an example about entry of women into the, let's say, certain sacred shrines.
where it is justice for, let's say if they are denied the entry, it is a justice for Muslim clerics or the Orthodox sections, but it is not the justice for the women who want to have the entry into that particular religious shrine. Is it clear to you? So this is how you would have to attempt the question and write the answer. The most important thing is write the examples. Agar examples nahi hai, toh aapka answer GS paper 4 ka kya hai? Adhura hai. We have seen that like it is of 250 marks, the paper of GS paper 4, but we actually see the students are not getting the marks. What is the reason behind it? The reason behind it, first of all, they are not writing enough answers. Second thing is, if they are writing answers, they are writing just the theoretical part. They are not taking daily examples that are coming in the newspapers and putting them into their answers. So that thing is very, very important. So this is how the question shall have been attempted, about the arc of moral universe bent towards justice. Is it clear to you guys? Hanj. Haan. Nahin hoga, bol sakte ho, likh sakte ho ab yahan pe. Ke jahan pe in point fake encounter case hai, jahan pe justice delayed is justice denied. Right? You can mention about those cases as well. Hanj. Hanj. Is it clear, online students? Is it clear to you guys what I'm telling you about here regarding this importance of this quote, how you could have attempted this question? Okay, just give me a confirmation so that I can move to the today's class and today's session. Okay, guys, now coming to our today's class, at the end, I would be giving you a question as well. If you write it, you would get evaluated, and tomorrow I will discuss that question, right? Okay. Now, this thing was been recently in the news. If you are reading the newspapers, I hope you are reading the newspapers. This has been the news that is related to this Kirat Parikh panel for market pricing of APM gas from 2027. So something is related to market pricing of APM gas. Or in short, main bol sakta hu, yahan pe baat ho rahi hai gas pricing. Kiski baat ho rahi hai? Gas pricing ki. तो सबसे बड़ा क्वेश्चन हमारे दिमाग में आता है, किरत पारिक पैनल को हम साइड पे रखते हैं, कि एक्चुअली में ये गैस प्राइसिंग है क्या इंडिया? व्हाट इज द मैकेनिज्म ऑफ द गैस प्राइसिंग इन इंडिया? वी नीड टू अंडरस्टैंड दिस एज वेल, बिकॉज इफ वी आर एबल टू अंडरस्टैंड दैट, देन ओनली वी कैन अंडरस्टैंड द रिकमेंडेशन ऑफ दिस किरत पारिक पैनल, एंड इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. ही इज अ फॉर्मर प्लानिंग कमीशन मेंबर, दैट इज दिस किरत पारिक पर्सन, राइट? ओके, द सोर्स ऑफ दिस न्यूज इज द हिंदू बिजनेस लाइन, राइट? लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड. See, if we talk about pricing of gas in India, it is different for different sectors and for different fields. Okay. Haan ji, guys, settle down. Hana, your guess, a guy is a bit 10 minutes late, right? Okay. So we were discussing about gas pricing in India. Now, this thing is very, very important to understand. I'm talking in relation to the recent Kirat Parikh panel recommendations that have recently come related to gas pricing. Ab dhyan se dekhte hain, gas pricing aisi hai kya hai? Let's say there are certain fields in India which are old fields or legacy fields. Which are old or legacy fields. जहां से अगर कोई exploration कर रहा है तो उसने अपनी cost of production सारी recover कर ली. It has recovered its cost of production. That is basically called the old or the legacy fields. इतनी बात simple होगी. दूसरा, इफ आई एम टॉकिंग अबाउट गैस, हमें कहां से मिल सकती है? एक तो लेगेसी फील्ड से मिल सकती है, एक हमें मिल सकती है गैस की, अगर हम बात कर रहे हैं फ्रॉम द डिफिकल्ट फील्ड्स. डिफिकल्ट फील्ड्स आर दोज फील्ड्स विच आर इन अ हाई प्रेशर हाई टेम्परेचर जोन, डीप, बहुत ज्यादा डीप वाटर है,
आपने सुना होगा वहां पे कृष्णा गोदावरी बेसिन में जो फील्ड्स हैं दैट कम अंडर द कैटेगरी ऑफ डिफिकल्ट फील्ड्स, वहां पे रिलायंस के जो हैं इंडस्ट्रीज हैं वो एक्सप्लोर कर रही है वहां की गैस फील्ड्स, बट यहाँ पे कॉस्ट ऑफ रिकवरी अभी पूरी नहीं हुई है इन कंपनीज की, दे हैव नॉट बीन एबल टू अचीव द कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन. दीज आर द एरियाज वेयर द कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन हैज बीन रिकवर्ड, बट दीज आर द एरियाज वेयर द कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन हैज नॉट बीन रिकवर्ड एंड वी कॉल देम द डिफिकल्ट फील्ड्स. है तो दोनों इंडिया के अंदर ही, सो कैन आई से दीज आर द डोमेस्टिक प्रोडक्शन एरियाज. These are the domestic production areas of the gas. But India not only domestically produces the gas, it also imports as well. It also imports as well in the form of liquefied natural gas. It imports in the form of liquefied natural gas, which it obtains from. अभी वर्ल्ड कप कहाँ पे चल रहा है? कतर से और ऑस्ट्रेलिया. It imports liquefied natural gas from this Qatar and Australia. Now we have three sources from where gases are produced in India. We have the old or the legacy fields where cost of production has been recovered. There are certain difficult fields where cost of production has not been covered. And there we have the last one, that is the imported LNG. This is our imported LNG. Let's talk about this pricing of the gas fields, which are the legacy fields. How gas pricing is done in these fields. यहां पे जो gas pricing है it is being set up by the government of India. Because it is being set up by the government of India, it is also known as administered price mechanism gas. Very, very important. It is called administered price mechanism gas. अभी मैंने बोला कि एक पैनल को सेटअप किया गया था, किरित पारिक पैनल. उसको क्या बोला गया था, किस चीज को रिकमेंडेशंस देने के लिए गया गया था, इसके ऊपर देने के लिए बोला गया, रिलेटेड टू द प्राइसिंग ऑफ द गैस व्हिच इज एक्सप्लोर्ड इन दीज लेगेसी फील्ड्स. नाउ प्राइस इज बीइंग सेट अप बाय हुम? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया. बट हियर इज वन प्रॉब्लम, द फॉर्मूला व्हिच इट यूजेस टू डिटरमाइन द रेट ऑफ द गैस, इट डिपेंड्स अपॉन द रेट ऑफ द प्राइसेस ऑफ गैस that are prevalent outside the country. Gas ke prices kiske upar based hain? Jahan pe bahar gas ke kya prices hain? Maybe in UK, maybe in US. So let's say Russia-Ukraine war hui, conflict bada, prices skyrocketed. Uska direct impact kahan pe padega? Iske upar padega. Kiske upar padega? Iske upar padega. Let's say prices reduces, तो prices एकदम से suddenly यहां पे भी क्या हो जाएंगे, reduce हो जाएंगे. So there is a very much volatility in this APM gas pricing because it is linked to a formula which is set up by the government of India according to the rates that are prevalent outside in UK and USA. So Kirat Parak ji क्या बोलते हैं, उन्होंने एक सीधी बात बोलती, कहते एक काम करो, ये जो APM gas है, this is administered price mechanism gas, we shall have one flooring rate and one ceiling rate for this. We should have one flooring rate and one ceiling rate. Flooring rate is the lowest rate below which it cannot be sold. And the ceiling rate is the maximum rate. Ceiling rate kaun sa rate ho gaya? Maximum rate. Aur jo hamara flooring rate hai, wo kaun sa rate ho gaya? Minimum rate. Beyond which gas cannot be sold. So, legacy fields, price is decided by the government of India, but that price is dependent on the gases prices outside. Right? Right now, its recommendations of Kirit Parak panel wants to say that you shall fix a flooring and the ceiling rate, but not forever. After 2027, this price is being decided by whom? Government of India. This price is being decided by Government of India. 2027 के बाद ये pricing जो mechanism जो regulated है, इसको abolish कर दो. और एक चीज ले आओ, that is complete freedom pricing. और complete pricing freedom.
इट शैल बी कंप्लीट प्राइसिंग फ्रीडम, देयर शैल बी कंप्लीट प्राइसिंग फ्रीडम स्टार्टिंग विथ 2027. नाउ यू वुड हैव अ क्वेश्चन, सर आपने लेगेसी फील्ड्स का तो बता दिया, दो तो पीछे रह गए, दैट इज द डिफिकल्ट फील्ड्स एंड द इंपोर्टेड फील्ड्स. इट्स प्राइसेस आर डिटरमाइंड बाय द प्राइवेट कंपनीज ओनली. Its prices are determined by the private companies only. But there is also one major development over here. The maximum limit would be subjected by whom? Government of India. So Government of India says, ye limit hai, uske upar tak, jahan tak leke aa sakte ho, prices le aao, uske upar nahi leke ja sakte. So can I say in India, if I say overall gas pricing mechanism, it is under the regulation of whom? Government of India. Whether it is for the old or the legacy fields, whether it is for the difficult fields, or whether it is the imported liquefied natural gas. So Kirit Parikh panel said, first thing, iska flooring and ceiling decide kar do, aur baad mein isko kya kar do? Complete pricing freedom. For this difficult fields, do one thing. For the difficult fields, do one thing. Continue the process that is going on right now. That is sale and purchase से market का price आएगा, पर एक limit होगी जो ceiling decide करेगी government of India. इसको कम हम liberalize कर रहे हैं 27 में, इसको भी कम कर दो 27. There shall be no ceiling left after 2027. It should be market driven prices of the gases. Plus एक चीज और बोल दी सबसे बड़ी, ये जो gas है अभी इसके ऊपर excise duty लगती है और states के अंदर आके VAT duty लगती है, because it is not under जीएसटी. अभी ये जो नेचुरल गैस है हमारी, इट इज नॉट अंडर जीएसटी. सो दे आर सेइंग आफ्टर 2027 और इन दिस कमिंग टाइम मेक अ फ्रेमवर्क वेयर यू आर एबल टू ब्रिंग नेचुरल गैस अंडर जीएसटी. सो दीज आर द थ्री इंपॉर्टेंट रिकमेंडेशंस ऑफ Kirit Parikh पैनल रिलेटेड टू गैस प्राइसिंग इन इंडिया. इज इट ओके, क्लियर हो गया इतनी बात कि बेसिक चीज क्या है? ठीक है, लेगेसी फील्ड्स एपीएम गैस फील्ड्स होगी, फिर डिफिकल्ट फील्ड्स हो गई है, और बाद में क्या है? इंपोर्टेड लिक्विफाइड नेचुरल गैस. हां जी ऑनलाइन स्टूडेंट्स, इज इट क्लियर टू यू गाइस? ओके, लेट्स ट्राई टू हैव द लुक एट द आर्टिकल. The Committee on Fair Price of Natural Gas to the End Consumer, chaired by former Planning Commission member Kirit Parikh, on Wednesday submitted its report to the government suggesting pricing freedom on gas produced from legacy fields or the APM, that is the administered price mechanism gas from 2027. The committee suggested a floor price, very, very important. Kya suggest kiya? Floor price, that is at $4. अभी BTU क्या है? ब्रिटिश थर्मल यूनिट है. ये क्या है? BTU इज ब्रिटिश थर्मल यूनिट. एंड अ सीलिंग कितनी कर देनी है? $6.5. प्रेजेंटली प्राइस कितना है? $8.57. एक चीज और, इंडिया में ये जो गैस प्राइसिंग है, यहां पे देखो कितना टाइम पीरियड लिखा है, मार्च 2023. ये जो मार्केट, ये जो प्राइस अभी सेट हुआ था 8.57. Gas pricing mechanism in India is updated after every 6 months. It is updated after every 6 months. Ye abhi October mein revised rates the, jo March tak chalenge. These were the rebates that were revised in October that would continue till March. Is it clear to you guys? So this Kirit Parikh panel has said we should have a floor price and a ceiling price, right? State-run ONGC and Oil India Limited, which produce natural gas from fields allocated on a nomination basis, can fix the price based on the average imported price of crude oil and then apply the floor and the ceiling. अब ये जो legacy fields हैं, इनको run कौन कर रहा है? इनको run कौन कर रहा है? ONGC. That is the government body. That is the government public sector undertaking. Is it clear to you guys? Okay. एक चीज देख लेते हैं. We have many gas fields with different pricing and policies. We have tried to simplify this. It was done with three objectives. First, to increase the gas share in energy mix to 15%, to provide fair prices to consumers, and third is to make sure prices do not affect government finances.
These are the objectives with which pricing mechanism has been established by this Kirat Parikh panel. ये दो चीजें होती हैं, गवर्नमेंट का भी फाइनेंस कम ना हो और एंड ऑफ द डे जो मेन कंज्यूमर है उसको फर्क पड़ता है सबसे ज्यादा. एंड ऑफ द डे बर्डन फॉल्स ऑन होम द कंज्यूमर. सो इट शैल नॉट फॉल ऑन द कंज्यूमर. दैट इज वाई दे हैव टेकन दिस फ्लोर एंड द सीलिंग रेट इन ऑर्डर टू रिड्यूस द वॉलिटिलिटी. अगर कम हो जाएगा तो किसका नुकसान है? गवर्नमेंट का. अगर ज्यादा बढ़ जाएगा तो किसका नुकसान है? क्यों मिलेगा? उन दोनों को कंट्रोल करने के लिए एक्चुअल में ये मैकेनिज्म सेटअप किया गया. इज इट क्लियर टू यू गाइस? बाकी उन्होंने आगे से यही बात बोली है, फ्लोर एंड सीलिंग प्राइसेस प्रोवाइड हेल्दी गैस रियलाइजेशन टू अपस्ट्रीम प्रोड्यूसर्स. रिमूवल ऑफ द कैप ऑन प्राइसेस फॉर डिफिकल्ट फील्ड्स फ्रॉम जनवरी 1, 2026 प्रोवाइड्स इंपेटस फॉर डेवलपमेंट ऑफ सच फील्ड्स. दे आर टॉकिंग अबाउट कि डिफिकल्ट फील्ड से भी क्या कर दो, आप प्राइसिंग फ्रीडम उनमें लाने की बात कर रहे आने वाले टाइम में. बट राइट अभी नहीं बात कर रहे, आने वाले टाइम में इसके अंदर भी वो लाने की कोशिश कर रहे. सो लेट्स से यू आर आस्क्ड अ क्वेश्चन इन द मेंस, हाउ इज द गैस प्राइसिंग मैकेनिज्म सेट अप इन इंडिया, कॉमा डिस्कस द रिसेंट रिकमेंडेशंस दैट हैव बीन गिवन बाय कीरत पारिक पैनल ऑन दिस एपीएम गैस प्राइसिंग. वुड यू एबल टू राइट इट? It is an easy question. I think you would be able to now write it. What is the actual debate around this whole thing? ठीक है, ये बहुत बड़ी न्यूज है जो जो कीरत पारिक पैनल को लेके आई है. अब पेपर में क्या होता है ना, कई बार इकोनॉमिक्स का पेपर आ गया, लेट से हमने पढ़ ली मॉनेटरी पॉलिसी, फिस्कल पॉलिसी है, इन्फ्लेशन सब तैयार है, फिर कहेंगे ये आउट ऑफ द सिलेबस आ गया. ये आउट ऑफ द सिलेबस नहीं है, ये मेन हेडलाइन रही है पिछले चार दिन से. इट हैज बीन द कंटिन्यूअस हेडलाइन दैट हैज बीन प्रिवेलेंट ऑल ओवर द न्यूज़पेपर्स, बट इट वॉज ब्यूटिफुली गिवन इन दिस हिंदू बिजनेस लाइन न्यूज़पेपर, राइट? सो दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. ठीक हो गया जी इतनी बात? चलो जी सेकेंड टॉपिक पे चलते हैं फॉर टूडे. ठीक है, एक चीज और है, क्लास के अंदर ना हम कोशिश करेंगे हर क्लास में वी विल बी कवरिंग अराउंड 4 to 5 टॉपिक्स. मे बी वी कुड कवर 5 to 6 टॉपिक्स इफ टाइम परमिट्स, राइट? इतने तो टॉपिक्स मिनिमम हम करेंगे ही करेंगे. ओके, नाउ दिस इज फ्रॉम अगेन फ्रॉम हिंदू बिजनेस लाइन, वेरी इंपॉर्टेंट. इंडिया ऑस्ट्रेलिया फ्री ट्रेड पैक्ट टू बी इफेक्टिव फ्रॉम December 29. आई थिंक यू मस्ट हैव हर्ड अबाउट दिस रिसेंटली. देर हैज बीन अ रिसेंट फ्री ट्रेड एग्रीमेंट दैट हैज बीन साइंड बाय द इंडिया एंड ऑस्ट्रेलिया, है ना? बड़ा अभी रिसेंट हुआ है ये फ्री ट्रेड एग्रीमेंट. उसके अंदर कुछ बोल दिया गया कि तुम्हें टैरिफ्स नहीं लगाने की जरूरत कुछ प्रोडक्ट्स के ऊपर. हमने भी बोल दिया कि हम तुम्हारे प्रोडक्ट्स के ऊपर टैरिफ्स नहीं लगाएंगे. बट डिबेट होती है ये एक्चुअल में चीजें क्या हैं. लेट्स से व्हेन आई टॉक अबाउट फ्री ट्रेड एग्रीमेंट, एक्चुअल में व्हाट इट इंप्लाइज, इट इज अ लेवल ऑफ इकोनॉमिक इंटीग्रेशन. जब इकोनॉमीज आपकी क्या हो रही है, इंटीग्रेट हो रही है, इट इज अ लेवल ऑफ इकोनॉमिक इंटीग्रेशन. दिस इज नॉट द ओनली फॉर्म ऑफ इकोनॉमिक इंटीग्रेशन. डज एनीवन नो विच इज अदर फॉर्म ऑफ इकोनॉमिक इंटीग्रेशन? वो भी एक तरह का यही फ्री ट्रेड एग्रीमेंट टाइप ही है. एनी अदर फॉर्म ऑफ इकोनॉमिक इंटीग्रेशन? एनीवन? ऑनलाइन स्टूडेंट्स कैन ऑल्सो आंसर. No. आज एक नई चीज सीखते हैं, ठीक है? इस क्लास में आएंगे तो ऐसे ही करेंगे, कुछ नई चीज सीख के जाएंगे यहाँ पे, ठीक है? बाहर जाके बोलेंगे हमें ये पता, तुम्हें ये नहीं पता, ठीक है? देखो जी, मैं लेवल ऑफ इंटीग्रेशन बता रहा हूं. ये सबसे लोअर फॉर्म ऑफ इकोनॉमिक इंटीग्रेशन है दैट आई एम टॉकिंग अबाउट, दैट इज फ्री ट्रेड एग्रीमेंट. मैं अभी नाम लिख रहा हूं फिर एक एक करके एक्सप्लेन करता हूं. द सेकेंड फॉर्म इज कस्टम यूनियन. शायद अभी ये बेल्स रिंग नहीं करेगा, आगे आ जाओ. थर्ड इज कॉमन मार्केट. फोर्थ इज इकोनॉमिक यूनियन. एंड लास्ट इज पॉलिटिकल यूनियन. दीज आर द डिफरेंट लेवल्स ऑफ इकोनॉमिक integration. It starts with free trade agreement, goes till custom union, then to common market, then to economic union, then to political union. अब इसका मतलब क्या है? अब ध्यान से समझते हैं इसका मतलब क्या actual. When I talk about free trade agreement, what I am doing? I am removing tariffs.
ऑन सर्टेन प्रोडक्ट्स फॉर अ पर्टिकुलर कंट्री. मैंने किसी के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन किया, लेट से मैंने कतर के साथ साइन किया, मैंने ऑस्ट्रेलिया के साथ साइन किया, मैंने क्या किया, कुछ टैरिफ उसके लिए हटा दिए. अब वो जब मेरी कंट्री में वो प्रोडक्ट्स आएंगे उनके ऊपर कोई ड्यूटी नहीं लगेगी. देयर वुड बी नो ड्यूटी दैट वुड बी लेवाइड ऑन दैट पर्टिकुलर प्रोडक्ट्स. इफ माय प्रोडक्ट्स वुड गो ओवर देयर उनके ऊपर भी कोई ड्यूटी नहीं लगेगी. इससे मुझे क्या फायदा होगा, मेरे एक्सपोर्ट्स बढ़ जाएंगे, माय एक्सपोर्ट्स वुड इंक्रीज बिकॉज दे वुड बिकम कॉम्पिटेटिव. लेट से इफ आई इंपोर्ट समथिंग फ्रॉम ऑस्ट्रेलिया एंड देयर इज नो ड्यूटी ओवर इट, my raw material would become cheap. उसका ultimately effect किसके ऊपर आएगा, cost of production पे. और मेरे products market में क्या हो जाएंगे, competitive. My products would become competitive. So I have a twofold advantage. Cheaper raw materials under free trade agreement. And second part is my exports will become competitive. Plus, if I am having a good economic partnership with Australia, that augurs well for strong Indo-Pacific region. It augurs strong for well for Indo-Pacific strong region. मेरे को थोड़ा advantage है अगर India Australia के साथ क्या होता है, हमारा एक free trade agreement sign होता है. My raw materials are cheaper, my exports are becoming competitive, and my Indo-Pacific bond is becoming stronger day by day. But this is just an integration with one country. How this integration can be enhanced? Let's try to see. Let's move to custom union. Let's say now we have a set of countries. For these set of countries, there is no duty or import or export duty that would be levied. In countries ke liye koi bhi duty levied nahi hogi. Sara kuch kya ho jayega? Free trade. Free trade in goods. There would be free trades in goods. But agar koi external country hai, uske liye ek common tariff lagega. There would be external common tariff for the countries outside this custom union. But for the countries that are part of this custom union, there would be no levy of any duty. This is the purpose of custom union. EU, European Union, it is an example of custom union. Ab aage isse zyada kya ho sakta hai? इससे ज्यादा एक चीज हो सकती है भाई, अभी तो गुड्स भेज दें, बंदे भी भेजो. देयर शैल बी मूवमेंट ऑफ पर्संस एज वेल. तभी इसका नाम क्या है, कॉमन मार्केट. देयर वुड बी मूवमेंट ऑफ पर्संस एज वेल एज सर्विसेज एज वेल. बंदों की भी मूवमेंट हो रही है और सर्विसेज की भी मूवमेंट हो रही है. बाकी कंसेप्ट सेम है जैसा कहां पे है, कस्टम यूनियन. कॉमन मार्केट की एक एग्जाम्पल थी, अभी वो अपग्रेड हो चुकी है. कुछ यूरोपियन कंट्रीज ने बनाया था बेनुलिक्स कॉमन मार्केट, उसमें बेल्जियम थी, नीदरलैंड थी, लग्जमबर्ग थी. बेनुलिक्स कॉमन मार्केट ठीक होगी इतनी बात. फ्री ट्रेड एग्रीमेंट में कुछ टैरिफ्स कम हुए. इन कस्टम यूनियन टैरिफ्स वर रिमूव्ड फॉर द कंट्रीज दैट वर अ पार्ट ऑफ इट, बट देयर वुड बी एक्सटर्नल कॉमन टैरिफ. इन कॉमन मार्केट this is the same thing, but in addition we have the movement of the persons as well, plus there is movement of services as well. But when it comes to economic union, ab common monetary policy ho jayegi, common fiscal policy ho jayegi. There would be a common monetary policy and fiscal policy. If European Union is an example of custom union, it surely is an example of economic union. Currency kaun si hai? Euro. करेंसी कौन सी है? यूरो. एंड फाइनली वी हैव द लास्ट स्टेज, दैट इज पॉलिटिकल यूनियन, जहां पे गवर्नमेंट सेम हो जाएगी. जहां पे क्या सेम हो जाएगी? गवर्नमेंट सेम. वेयर वी वुड हैव द सेम गवर्नमेंट, और देयर वुड बी सर्टेन एसोसिएशंस दैट आर बेसिकली गाइडेड बाय सेम प्रिंसिपल्स, दैट आर गाइडेड बाय सेम सेट ऑफ प्रिंसिपल, सेम सेट ऑफ आइडियाज. अगर आज इंडिया ऑस्ट्रेलिया ट्रेड कर रहे हैं, मैं तो सिर्फ इकोनॉमिक टाइज की बात करूंगा, उसमें पॉलिटिकल थिंकिंग तो मैच नहीं करेगी.
बट देर आर सर्टेन एसोसिएशन दैट हैव अ सेम सेट ऑफ पॉलिटिकल थॉट्स. हमारे पास बहुत एग्जांपल्स हैं, एशियन, अफ्रीकन यूनियन, उनके सब क्या है पॉलिटिकल थॉट्स क्या है सेम. सो दैट इज एन एग्जांपल ऑफ पॉलिटिकल यूनियन. सो दीज आर द डिफरेंट लेवल्स ऑफ इकोनॉमिक इंटीग्रेशन विच स्टार्ट्स विद फ्री ट्रेड एग्रीमेंट एंड गोस टिल पॉलिटिकल यूनियन. आर यू एबल टू अंडरस्टैंड दिस थिंग? सो एज आई गो फ्रॉम फ्री ट्रेड एग्रीमेंट टू पॉलिटिकल यूनियन लेवल ऑफ इंटीग्रेशन इंक्रीजेस. Level of integration increase. This is the thing that you guys need to know. It could be asked in the match of the following as well. Arrange the following in order of increasing levels of economic integration. So must be knowing all these five things: free trade, custom union, common market, common economic union, and political union. ठीक है जी. अब main कहानी तो समझ ली. अब देखते हैं India Australia के बीच में क्या agreement sign हुआ. Right? Online students, is it clear to you guys? Yes. बिल्कुल श्रेयम. बिल्कुल सही. ओके. ओके. नाउ लेट्स हैव ट्राई टू हैव अ लुक. इंडिया ऑस्ट्रेलिया फ्री ट्रेड एग्रीमेंट विल इफेक्ट कम इनटू इफेक्ट फ्रॉम दिसंबर 29, अलाउइंग जीरो ड्यूटी एक्सेस टू ओवर 96%. सभी प्रोडक्ट्स के लिए हुआ. कितने प्रोडक्ट्स के लिए हुआ है? 96% ऑफ इंडिया एक्सपोर्ट्स इंक्लूडिंग लेबर इंटेंसिव आइटम्स such as apparels, leather goods, several engineering products, gems and jewelries from the first day itself. India and Australia consolidated their long-standing partnership, economic cooperation and trade agreement. This is the agreement that has been signed. That is economic cooperation and trade agreement. Ek cheez yaad rakhna, this is not the final. This is an interim. Abhi filhaal kya sign hua hai? Interim. Economic cooperation and trade agreement realized under the guidance of leaders on both countries comes into effect from December 29, 2022. It is the dawn of whole new era for our business and people. Commerce and Industry Minister Piyush Goyal tweeted on Wednesday. The interim ECTA, which is expected to increase bilateral trade to an estimated $45 to $50 billion. In 5 years from the existing $31 billion. Right now, jo bilateral trade hai, it is around $31 billion and is expected to increase to an estimate of $45 to $50 billion. India will provide zero duty market access to 85% of Australian goods, such as wool, sheep meat, coal, and identified metals on the first day of implementation. Increasing that access to 91% in 10 years. धीरे धीरे gradually उसे increase करेंगे. While in Australia will provide zero duty access to 100% of Indian goods in 5 years. अभी फिलहाल कितना है हमारा? 96%. और वो आने वाले 5 साल में कितना हो जाएगा? 100%. So this boosts very well for economic integration of India with Australia. ये सिर्फ ना एक economic थॉट प्रोसेस नहीं होता, पॉलिटिकल थॉट प्रोसेस भी होता है कि इंडो पैसिफिक को अब हम कंट्रोल कर रहे हैं. वी आर द पार्टीज दैट आर नाउ कंट्रोलिंग द ट्रेड ऑफ द इन द इंडो पैसिफिक रीजन. ट्रेड भी तो बढ़ेगा, कार्गो शिप्स भी जाएंगी, तो पूरा मोनोपोली यहाँ पे कहीं ना कहीं देखा जाए इंडो पैसिफिक में स्ट्रॉन्गर होल्ड, फुट होल्ड किसका है अब? इंडिया एंड ऑस्ट्रेलिया का इन द अपकमिंग टाइम्स. ऑब्वियसली दे वॉन्ट टू कंटेन चाइना. ऑब्वियसली दे वॉन्ट टू कंटेन चाइना. ओके. Now, negotiations for a comprehensive India-Australia ECTA are likely to be launched during the joint ministerial meeting in January 2023. Matlab final, abhi kaun sa hai? Interim. The comprehensive pact will include areas that had not been fully included or were included in the interim deal. Abhi kuch jo cheeze reh chuki hain, unko finalize karne ke baad final ECTA launch kiya jayega. Australia has agreed to liberalize, very, very important. Under this free trade agreement only, visa regime for Indians in a number of areas as a part of ECTA. It has agreed to an annual quota of 1800 visas for yoga teachers and Indian chefs. It will also allow post-study work visa. Very, very important. Post-study work visa बहुत कम time का होता है अगर आपको पता होगा. उसके बाद आपका खत्म, चलो वापस इंडिया डिपोर्ट. ठीक है, नहीं तो वहां पर शादीशुदी कर लो. ठीक है, आपका काम हो जाएगा. It will also allow post-study work visa 18 months, 4 years for Indian students that is likely to benefit more than 1 lakh Indian students per government estimates. Now, this is very, very
important. It is very well for the Indian students as well as for the Indian diaspora as well. ठीक है, ये उनके लिए क्या है, बेनिफिशियल है, जो वहां पे हमारे इंडियंस वहां पे काम कर रहे हैं या वहां पे स्टडी कर रहे हैं. क्लियर होगी इतनी बात. नाउ दिस वाज़ द थिंग आई वाज़ टॉकिंग अबाउट द लेवल्स ऑफ इकोनॉमिक इंटीग्रेशन, स्टार्टिंग विद द फ्री ट्रेड, गोइंग टुवर्ड्स कस्टम यूनियन, कॉमन मार्केट, इकोनॉमिक यूनियन एंड पोलिटिकल यूनियन. एज वी मूव फ्रॉम वन पॉइंट टू अनदर, द लेवल ऑफ इंटीग्रेशन इज इंक्रीजिंग ओवर द पीरियड ऑफ टाइम as it go to political union. Clear ho gayi itni baat? Okay. So this was the news that we have taken from this particular thing, that is Hindu Business Line. Theek hai, main kal Hindu Business Line dekh raha tha, usme maine dekha Indian Express, I was also studying Indian Express as well. But there were a lot of good articles that were there in Hindu Business Line. So for any class, if I feel like there are a lot of articles that are good in the Hindu Business Line, so we try to cover that as well. If I'm not able to find good articles in Indian Express, it's not necessary that every day we would find good articles in every newspaper. It would be sometimes we would be able to find good articles in certain newspapers. Theek hogi baat? Okay. अगर हम बात करते ना, अगर हम पेपर पे बात करें, लेट से जैसे आपकी बात करें, बिल्कुल ठीक है. हमने बोला कि एशियान है जहां पे कुछ लीडर्स हैं, जैसे यूएसएसआर था, वो था एक, मान लेते हैं वो कॉमन टर्म्स में, प्रैक्टिकल टर्म्स में पॉलिटिकल यूनियन था. थ्योरेटिकल टर्म्स में वी कैन लेबल एशियान वगैरह, प्रैक्टिकल टर्म्स में अगर वही था तो वो यूएसएसआर था. थ्योरेटिकली अफ्रीकन यूनियन भी एक पॉलिटिकल यूनियन है, पर हम बोलते नहीं है प्रैक्टिकल टर्म्स में. हाँ, अगर वो था तो वो यूएसएसआर था. ठीक है, ओके. नाउ दिस इज अ वेरी इंटरेस्टिंग आर्टिकल. दिस इज रिलेटेड टू complexities of outward FDI. अब हम हमेशा बात सोचते हैं कि हमारे पास पैसा आए. We always talk about inward FDI, that is the investment which is coming to India. But lot of time a debate is missing on the FDI that is going outwards. Can anyone tell me the reason that could be going outwards? हाँ जी, सोचो सोचो, किसी बच्चे का डाउट ले लूं तब तक मैं. हाउ इट इज हेल्पफुल? बेटा इंडिया हेल्पफुल ही है हमारे मर्चेंडाइज जो भी एक्सपोर्ट्स वगैरह बेच रहे हैं. हाँ जी, अब इस क्वेश्चन का जवाब दो. ट्राई टू ब्रिंग, मेक इट मोर इंटरेक्टिव सेशन, सो दैट इफ गाइस वी गेट इंटरेक्टिव अलोंग. ओके, इज ऑफ, ओके, देखो, ओके ओके, सी, ट्राई टू अंडरस्टैंड द प्रैक्टिकलिटी नाउ कि एक्चुअल में क्या है. हमें पता, हमें पैसा चाहिए, इनवर्ड इन्वेस्टमेंट चाहिए, एफडीआई इन्वेस्टमेंट चाहिए, वेदर इट इज इन द फॉर्म ऑफ ब्राउनफील्ड इन्वेस्टमेंट और इन द फॉर्म ऑफ ग्रीनफील्ड इन्वेस्टमेंट. वी रिक्वायर इन्वेस्टमेंट, एफडीआई हमें चाहिए ही चाहिए. बट देर आर ऑल्सो सर्टेन इंस्टेंस बट वेयर वी हैव सीन आर मनी इज गोइंग आउटवर्ड्स, राइट? दिस इज नॉट अ प्रॉब्लम. अगर हमारे बंदे वहां पे जाके कहीं इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो हमें कोई बुरी बात नहीं होनी चाहिए. इट शैल बी ऑफ नो कंसर्न फॉर अस इफ दे आर इन्वेस्टिंग इन अदर कंट्री, अर्निंग समथिंग इन डॉलर्स एंड ब्रिंगिंग द डॉलर्स बैक. बट देर इज अ प्रॉब्लम, वेयर दिस मनी इज गोइंग मीन्स द ज्यूरिसडिक्शन वेयर दिस पर्टिकुलर मनी इज गोइंग. दिस इज द प्रॉब्लम और द एरिया ऑफ कंसर्न. As a mindset of an Indian, we try to do avoid taxes. We try to pay कि हमें taxes ना pay करने पड़े. तो ना pay करने पड़े, CA रख लेते हैं हमें, ठीक है, जो हमें बता देता है कि कैसे taxes को pay नहीं करना. But what about big businesses? What they do? They take their money outside and deposit that money into a country which is a tax haven. Where there is, let's say, 0% tax or minimal tax. Tax heaven का ऐसा मतलब नहीं होता कि बिल्कुल ही zero tax है, हो सकता है zero हो और कुछ minimal levels भी हो सकता है. वहां पे आपने tax pay कर दिया, very good. चलो ठीक है. But when that money is brought back again in the form of FDI, you took the money from here, let's say through hawala transactions, that were the black money, you didn't pay the taxes.
ब्लैक मनी क्या है? विच हैज नॉट बीन अकाउंटेड फॉर, यू डिडंट पे द टैक्सेस, यू डिडंट वांट कि आप उसके ऊपर टैक्सेस पे करो, आपने सारी मनी क्या कर दी, बाहर ले गए अपने अपनी कंट्री में टैक्स पे नहीं किया। कहां ले गए? जहां पे टैक्स क्या थे, कम थे, वहां पे शो कर दी अपनी मनी किसी भी तरीके से, वहां पे टैक्सेस पे कर दिए। अब इंडिया और दुबई में लेट्स सपोज करो देयर इज डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस एग्रीमेंट, इफ यू हैव पेड अ टैक्स इन वन कंट्री यू वुडंट बी पेइंग इन द अदर कंट्री। सो मनी ओरिजिनेट कहां पे करी, इंडिया में, गई कहां पे, लेट्स से दुबई में, दुबई में चलेगी वहां पे टैक्स अकाउंटेड होगी और इंडिया में फिर से वापस आ गई इन द फॉर्म ऑफ लेट्स से किसी कंस्ट्रक्शन बिजनेस में, किसी रियल एस्टेट बिजनेस में। तो मनी ने तो पूरा एक राउंड ट्रिप लगा दिया, मनी ने क्या कर दिया, इट हैज बीन अ प्रॉपर राउंड ट्रिप, और इस टर्मिनोलॉजी को हम बोलते हैं राउंड ट्रिप। दीज आर सर्टेन इकोनॉमिक टर्म्स दैट यू गाइस नीड टू नो। मनी टेकन फ्रॉम इंडियन ज्यूरिसडिक्शन लेट्स से थ्रू इलीगल सोर्सेज लाइक हवाला went to let's say a tax haven country, then being accounted in the tax country, it is routed again back to the source country in the form of let's say FDI in real estate sector. This is the whole process of round tripping. What it does, it strips the host country from the definite source of revenue. ये हमें किस चीज से strip कर रहा है, revenue के source से strip कर रहा है, जो क्या है सबसे बड़ी प्रॉब्लम। कंट्रीज फेस दिस प्रॉब्लम वेयर दे आर गेटिंग स्ट्रिप ऑफ दिस रेवेन्यूज ड्यू टू दीज मेथड्स दैट आर बीइंग फॉलोड बाय द पीपल ऑफ द कंट्री, जहां पे वो टैक्स पे करना ही नहीं चाहते। ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है जो आज के टाइम पे हमें देखने को मिल रही है इन कंटेक्स्ट ऑफ आउटगोइंग एफडीआई। ये तो मैंने एक एग्जांपल बताई है, लीगल टर्म्स में भी जा सकती है, लीगल टर्म्स में भी जा सकती है। बड़े टैक्स हेवन कंट्रीज हैं, केमन आइलैंड्स हैं, जहां पे पैसा पड़ा रहता है, फिर आगे कहीं और राउट हो जाता है ट्रांजिट रूट के थ्रू। सो देर आर लॉट ऑफ थिंग्स दैट आर बीइंग डन बाय द पीपल इन ऑर्डर टू अवॉइड टू पे द टैक्सेस इन द कंट्री, बट दैट लीड्स टू अ लॉट ऑफ लॉस ऑफ द सोर्स ऑफ द रेवेन्यू। सी व्हेन आई टॉक अबाउट टैक्सेशन सिस्टम इन इंडिया, लेट्स से आई हैव 100 रुपीज इन इंडिया, दिस इज द रेवेन्यू दैट आई हैव कलेक्टेड एज अ गवर्नमेंट। ठीक है, मैंने अपने आप को कहां तक सीमित कर लिया, 100 रुपीज के लिए, पर उसमें से 70 रुपए कहां चले जाते हैं, द वर्ड इज रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, सैलरी, पेंशन, लॉ एंड ऑर्डर, इन सब चीजों के लिए। क्या ये प्रोडक्टिव पर्पस है? नो, दीज आर नॉट द प्रोडक्टिव पर्पस। प्रोडक्टिव पर्पस इज इफ यू आर एबल टू इन्वेस्ट, लेट्स से अभी कितने बचे हैं इन्वेस्ट करने के लिए, 30, रोड्स बना रहे हो, रेलवेज बना रहे हो, ब्रिज बना रहे हो, इंफ्रास्ट्रक्चर बना रहे हो, हॉस्पिटल्स बना रहे हो, दैट इज योर कैपिटल एक्सपेंडिचर, दैट इज योर कैपिटल एक्सपेंडिचर। ऑलरेडी यू आर स्पेंडिंग 17 द रेवेन्यू, जिसे कम नहीं किया जा सकता। ऊपर से एक डिबेट आजकल एक और चल रही है, रिवाइव विच स्कीम, ओल्ड पेंशन स्कीम, जो सारा बर्डन किन के ऊपर डालेगी, गवर्नमेंट के ऊपर, that would put the burden on the government. So what would be left for these capital expenditure? A little chunk only. So how a country would be growing? Only we have such a problem already, and then you are reducing it to 80, let's say, by not paying the taxes, by avoiding the taxes. So this is the complexity of outgoing FDI. Is this point clear to you guys? Haan ji, online students. हवाला बेटा थोड़ा डिटेल में बताना पड़ेगा, कल क्लास में बता दूंगा। तीन चीजें होती हैं, अगर आपने ना एक वेब सीरीज देख रखी है, कौन सी फेमस है, एक तो गेम ऑफ थ्रोन्स है, एक बहुत बड़ी है, मनी हाइस्ट, नहीं बेटा, हाँ और बताओ, एक ब्रेकिंग बैड। तीन चीजें होती हैं, वैसे बता दूं हवाला होता कैसे, प्लेसमेंट, लेयरिंग, इंटीग्रेशन, these are the three ways in which the money is laundered, placement, layering and integration. फिर से तो मैं बताऊंगा, अभी क्लास में मुझे टॉपिक्स करने, ठीक है जी, इतनी बात होगी, ओके, ठीक है। दिस इज द सेम थिंग दैट आई वांटेड टू टेल यू, हमने डिस्कस कर लिया है कि क्या प्रॉब्लम है, ठीक है, यू कैन रीड फ्रॉम द पीपीटी दैट इट लीड्स टू टैक्स रेवेन्यू लॉस विच इज अ मेजर साइन ऑफ डिस्टर्बेंस फॉर एनी कंट्री व्हेन इट इज स्ट्रिप ऑफ द लॉसेस इन द टैक्स, ठीक है जी। नाउ देखो, वेरी गुड क्वेश्चन। अब
प्रॉब्लम कहां से आई, कंट्री एक कौन सी थी, टैक्स हेवन, एक ग्लोबल टैक्स रेट लगा दो. देयर शैल बी अ प्रोविजन एंड देयर हैज बीन रीसेंट कॉल्स एज वेल दैट देयर शैल बी अ ग्लोबल टैक्स रेट, वन ऑफ द सॉल्यूशंस टू अवॉइड दिस प्रॉब्लम. अगर वहां पे टैक्स हेवन होगा ही नहीं तो मैं अपना मनी क्यों भेजूंगा, जब सेम जगह टैक्सेस क्या होंगे, सेम होंगे. अब एक चीज और बताता हूं आपको. लेट से यू टेक एनी हाई ब्रांड लाइक एडिडास, लाइक नाइकी, वेयर इट्स मेन सेंटर ऑफ प्रोडक्शन इज, हेडक्वार्टर्स कहां पे होते हैं, वियतनाम, इन कंट्रीज में. क्यों, अमेरिका में कॉर्पोरेट टैक्स बहुत बड़ा है, 40-45% के आसपास है, इट इज अराउंड 40-45%. तो पीछे क्या बचेगा, कुछ भी नहीं. सो दैट इज वाई दे गो टू दोज कंट्रीज वेयर द रेट ऑफ टैक्सेशन इज वेरी लो. दैट इज वाई देयर हेडक्वार्टर्स हैव शिफ्टेड टू दिस साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज वेयर द कॉर्पोरेट टैक्स इज लो, बिकॉज यूएसए में वो कॉर्पोरेट टैक्स बहुत ज्यादा है. सो इसी वजह से देयर इज द नीड दैट इफ यू हैव टू अवॉइड दैट द टैक्सेस आर नॉट बीइंग अवॉइडेड, यू हैव टू मेक श्योर आप एक ग्लोबल टैक्स रेट की बात करी जानी की बात कर रहे हैं. पर ऐसा होगा नहीं, ठीक है, ऐसा अभी फिलहाल तो कहीं नहीं दिख रहा कि हो जाएगा, बट देयर इज अ कॉल फॉर दैट. क्लियर होगी इतनी बात. ओके गाइस, नाउ कमिंग टू द फोर्थ टॉपिक फॉर टुडे. नाउ दिस इज वेरी इंटरेस्टिंग, आई थिंक मोस्ट ऑफ यू आर माय एनवायरमेंट स्टूडेंट्स, ठीक है, यू मस्ट बी नोइंग दिस. ओके, यू हैव हर्ड अबाउट प्रोजेक्ट टाइगर, है ना. प्रोजेक्ट टाइगर लॉन्च इन विच ईयर, 1973. दैट वॉज द रिक्वायरमेंट दैट वी हैड टू कंजर्व टाइगर, एंड एज अ रिजल्ट इन रिलेशन टू दैट टाइगर रिजर्व्स वर फॉर्म्ड, राइट. अभी फिलहाल कुल 53 कुछ टाइगर रिजर्व्स है हमारे देश. नाउ हाउ आई कैन से प्रोजेक्ट टाइगर हैज बीन अ सक्सेस, व्हाट इज द, लेट से द बेसलाइन और द पैरामीटर फ्रॉम वेयर आई कैन से माय प्रोजेक्ट टाइगर हैज बीन अ सक्सेस, टाइगर सेंसस. द आंसर वुड बी टाइगर सेंसस. इफ द पॉपुलेशन ऑफ टाइगर हैज बीन इंक्रीज, देन ओनली आई कैन से यार नाउ माय मिशन हैज बीन achieved. So what has happened in Project Tiger? The Supreme Court is saying if you are facing a problems related to Great Indian Bustard, there is a problem. They are getting in contact with the transmission lines. As a result, they are dying. So how do you protect them? In order to protect such species like Great Indian Bustard,